वेलकम टू मीरगढ़ किला। चेक करें जी, हम मीरगढ़ किले पहुंच चुके हैं। सामने आपको किला नज़र आ रहा है कैमरे से। तो हम पहुंच चुके हैं भाई, ऑफ रोडिंग करते हुए। चेक करें, बहुत ही ख़तरनाक और ये गंदा रास्ता है गाइस। ये तो हमारे साथ सीन हो गया, क्या कहते हैं, थोड़ा सा 1-2 किलोमीटर आगे निकले जाने वाला से छोटा रोड शुरू हो चुका है। ये देखिए, गाँव वाली छोटी सड़क है, पता नहीं ये कितनी के आगे इस तरह जाएगी। चलें, खैर कच्ची सड़क से तो वो ठीक है, पक्की तो जा रही है, छोटी है तो कोई मसला नहीं, रश इतना नहीं होता इस रोड पे। यहाँ पर दोस्तों काफ़ी डेंजरस ख़तरनाक रास्ता शुरू हो चुका है। तो ये फोटाबास मरोट वाला रोड है। चेक करें जी, यहाँ पर कोई बंदा ना बंदे की पहचान कुछ भी नहीं है। इधर सिर्फ रेगिस्तान, चोलिस्तान और घास, जड़ी बूटियाँ हैं। काफ़ी ख़तरनाक रोड है, यहाँ पे अकेले सफ़र करना बहुत मुश्किल है। तो देखते हैं भाई साहब, आगे निकलते हैं। ये देखें, इधर भी लोग जानवर चरा रहे हैं भाई। बारिश हुई है तो काफ़ी लोग निकल आए हैं चोलिस्तान के ना इधर। तो गाइस, तो दोस्तों चेक करें, माशाल्लाह हमने ऑफ रोडिंग शुरू कर दी है। अब चेक करें जी, रेगिस्तान, चोलिस्तान, सहरा की तरफ हमने अपनी बाइकें उतार दी हैं। चेक करें जी, वहाँ पे एक हमें टोबा मिला है पानी वाला। बुटा भाई कह रहे हैं कि उधर विज़िट करना है। मैंने कहा, बोला उन्हें चलें, इधर से रास्ता लगता बंद है, ऊपर से जाना पड़ेगा। चलें जी, क्या बात है। ये चेक करें जी, चोलिस्तान रेगिस्तान के प्लाट। काफ़ी बाइकें हीट मार चुकी हैं, गर्म हवा इंजन से आना शुरू हो गई है यहाँ पे। ये चेक करें जी, सुभान अल्लाह। जानवरों के लिए यहाँ पे पानी जमा हो चुका है। चेक करें जी, क्या बात है। जानवरों की यहाँ पे मौजें लग चुकी हैं जी, सुभान अल्लाह। हवा भी यहाँ पे ठंडी ठार चल रही है, पानी की लहरों से आपको अंदाज़ा हो जाएगा। चेक करें जी, माशाल्लाह, क्या बात है जी। पानी की लहरों से आपको अंदाज़ा हो जाएगा कितनी हवा यहाँ पे चल रही है, माशाल्लाह। वेल एंड गुड, यहाँ पे बहुत अच्छा माहौल है। ठंड हो चुकी है चोलिस्तान में, अल्हम्दुलिल्लाह जी। सफ़र हमारा जारी है। और यहाँ चेक करें जी, कोई बंदा ना कोई बंदे की ज़ात है यहाँ पर, सिर्फ रोही है, चोलिस्तान है और हम हैं। और एक सड़क है, बहुत ही खूबसूरत सड़क है। मतलब जैसे डेजर्ट में, चोलिस्तान में ऑफ रोड होता है, इस तरह नहीं है। सड़क जा रही है, पक्की सड़क। तो वो देखें, लोग इधर 2 नज़र आए हैं, जानवर चरा रहे हैं। वो देखें जी, भेड़ बकरियां लेके चरा रहे हैं। शायद आपको कैमरे में ना नज़र आए तो, लेकिन और यहाँ पे कुछ भी आबादी वगैरह नहीं है, बिल्कुल भी। सिर्फ रोही है, चोलिस्तान है और हम हैं, और हमारी बाइक है, हम जा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ जी, तो दोस्तों अभी हमने रेस्ट की थी कुछ यहाँ पे, कुछ देर 10-15 मिनट रेस्ट की थी। काफ़ी गर्मी होनी स्टार्ट हो गई है, तकरीबन 11 का टाइम हो चुका है। तो रेस्ट करने के बाद हम इंशाल्लाह अभी निकलने लगे हैं। तो मिलते हैं जी आगे अपनी मंजिल पर पहुंच के फिर। माशाल्लाह जी, जानवर चेक करें कितने खूबसूरत है। वहाँ इतना चारा वगैरह नहीं यहाँ मिलता तो, लेकिन जानवर पले हुए हैं अच्छे खासे, माशाल्लाह खूबसूरत हैं। चेक करें जी, ऐसे ये शायद दरख्त के नीचे खड़े रहते हैं। अभी गर्मी काफ़ी हो चुकी है, तकरीबन 11:30 का टाइम है। तो तपती हुई रोही चोलिस्तान है जी। जानवर अब साए के नीचे आना शुरू हो गए हैं, माशाल्लाह। तो सफ़र हमारा तकरीबन नज़दीक पहुंचने वाले हैं हम। हाँ जी, तो दोस्तों अभी हम पहुंच चुके हैं चक नंबर 85 मोड़। ये शायद चक नंबर 85 मोड़ आ चुका है। मीरगढ़ जो किला है अभी 15 किलोमीटर दूर है। तो मीरगढ़ किला जो 15 किलोमीटर दूर है यहाँ से। ये मंडी जज़मान बहावलपुर वाला रोड है। तो यहाँ से तकरीबन 15 किलोमीटर सफ़र रह गया हमारा। काफ़ी अच्छा रोड है, तो जा रहे हैं जी इंशाल्लाह। गर्मी काफ़ी बढ़ चुकी है। जी, तो दोस्तों अभी हम खड़े हैं 86 मोड़। यहाँ पे स्टे किया था, रेस्ट की थी, पानी शानी पिया और आगे निकलने लगे हैं हम आगे मीरगढ़ किले की तरफ इंशाल्लाह। तो चलो भाई, गर्मी बहुत ज़्यादा हो चुकी है, बहुत ही ज़्यादा। बाइक को हाथ नहीं लगाया जाता, इतनी गर्म हो गई है बाइक। ये रोड जाता है जी 86 मोड़, इसको 86 मोड़ बोलते हैं। और ये मीरगढ़ को, ये इधर 3-4 किले हैं
और यही रोड जाता है सारे किलों को। तो गर्मी काफ़ी हो चुकी है, हवा भी चल रही है, मिट्टी उड़ना स्टार्ट हो गई है। जो बारिश हुई थी वो लगता है ख़त्म हो गया, बारिश का सिस्टम ख़त्म हो चुका है। तो दोस्तों काफ़ी शदीद किस्म की ऑफ रोडिंग है यहाँ पे, बहुत ज़्यादा रास्ता ख़राब है ये वाला, ये जो मीरगढ़ किले को जाता है 86 मोड़ से जजमान मंडी वाला रोड। तो बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक और डेंजरस ऑफ रोड है, टूटा है सारा रोड। तो पहुंचने वाले हैं इंशाल्लाह, तकरीबन 2 किलोमीटर रह गया हमारा सफ़र। गर्मी भी बहुत ज़्यादा हो चुकी है। यहाँ से राइट टर्न करेंगे। वेलकम टू मीरगढ़ किला। चेक करें जी, हम मीरगढ़ किले पहुंच चुके हैं। सामने आपको किला नज़र आ रहा है कैमरे से, शायद आपको कैमरे से दूर है नज़र ना आए। तो हम पहुंच चुके हैं भाई, ऑफ रोडिंग करते हुए। चेक करें, बहुत ही ख़तरनाक और ये गंदा रास्ता है, टूटा हुआ सारा रास्ता, ये टूटा हुआ है, बहुत मुश्किल है, गर्मी भी बहुत ज़्यादा है। तो पहुंच चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह खैर खैरियत से। अल्हम्दुलिल्लाह जी, किले पर पहुंच आए, इंटर हो चुके हैं अंदर। चलते हैं ये इस तरफ, बाइक खड़ी करते हैं साए के नीचे, कहीं धूप बहुत ज़्यादा हो चुकी है। काम जारी है, काम चल रहा है भाई इस किले पर। तो मिस्त्री वगैरह लगे हुए हैं भाई साहब। माशाल्लाह काफ़ी बड़ा है, ऊंचाई पर भी काफ़ी है, अच्छा खासा तगड़ा है। और वो साए के नीचे बाइकें खड़ी करते हैं। भी पहुंच चुके तकरीबन दिन के 12 बज चुके हैं, बहुत ज़्यादा गर्मी है। तो पीछे आप देख सकते हैं हमारे किला है, मीरगढ़ किला, जो कि मरोड़ फोटाबाज के इलाके में, रोई में, चोलस्तान के इलाके में मौजूद है। तो बहुत ज़्यादा गर्मी है अभी। ये खड़ी है हमारी बाइक्स वगैरह। तो अभी चलते हैं किले के अंदर और दिखाते हैं क्या माहौल है, क्या सीन है इधर का, सारा निज़ाम दिखाते हैं आपको। तो दोस्तों बहुत ज़्यादा गर्मी है यहाँ पर। तकरीबन हम दिन के 12 बजे पहुँचे हैं, सुबह के निकले हुए थे, तो पहुँच चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो अभी अंदर चलते हैं तो दिखाते हैं। ये देखें बाहर से इस तरह का कुछ व्यू है मीरगढ़ किले का। माशाल्लाह तमीर हो रहा था, तो काफ़ी तमीर हो चुका है, न्यू लुक आ गई है, टूटा फूटा हुआ था। तो अब माशाल्लाह काफ़ी इन्होंने कंस्ट्रक्शन का काम कर दिया। इसका गेट दिखाते हैं, ये देखें, ये मेन गेट है, यहाँ से एंटर होते हैं अंदर की तरफ। कुछ इस तरह का व्यू है माशाल्लाह, काफ़ी कंस्ट्रक्शन का काम हो चुका है। तो पहले हम वीडियो में देखा था तो टूटा फूटा हुआ था काफ़ी। तो माशाल्लाह काफ़ी कंस्ट्रक्शन का काम हो चुका है यहाँ पे। चेक करें जी, ये सीढ़ियाँ इस तरफ, मोर्चे चेक करें किस तरह के बने हुए हैं। ये पुराने दौर का है, पुराना स्टाइल है बिल्कुल। चेक करें ऊपर खोपे कितने बड़े बड़े बने हुए हैं। और धूप चेक करें, धूप के कोई इंतहा नहीं है, इतनी ज़्यादा धूप है। यहाँ पर सीढ़ियाँ ऊपर की तरफ जाती हैं, तो चलते हैं ऊपर। ऊपर चल के माहौल वगैरह देखते हैं क्या सीन है। धूप काफ़ी ख़तरनाक हो गई है, बहुत ज़्यादा धूप है, गर्मी। तकरीबन चोलिस्तान में तो वैसे बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है, तो लेकिन हम ब्लॉग वगैरह बनाने आ गए। चेक करें जी माशाल्लाह, ये मोर्चे चेक करें, गुम्बे वगैरह बनाए हुए हैं, क्या बात है। यहाँ खड़े होके ये कहते थे जंगें लड़ी जाती थी। चेक करें जी, ये नीचे का व्यू है,
कंस्ट्रक्शन का काम काफ़ी हो चुका है माशाल्लाह। ये देखें इस तरह, ये नीचे वाला पोर्शन है, बहुत मोटाई में दीवारें, बाहर से पक्की है, अंदर मिट्टी लगाई हुई है, मिट्टी की दीवारें चेक करें। ऊपर की तरफ चलते हैं, ऊपर एंड वाले फ्लोर पर माशाल्लाह ऊपर भी काफ़ी तमीर कर दिया। कंस्ट्रक्शन का काम फुल हो चुका है यहाँ पे, चेक करें। ऊपर अंदर का व्यू दिखाता हूँ, ऊपर से दीवारों का साइज चेक करें कितना मोटाई में है। ये कुछ व्यू है इस तरह का माशाल्लाह। काफ़ी मरम्मत कर रहे हैं, साथ साथ मरम्मत हो रही है। जो टूट फूट का शिकार थे सारे किलों की तमीर कर रहे हैं, सुना है, चेक करें। पहले मैंने वीडियो में देखा था काफ़ी टूट फूट का शिकार थे, लेकिन काफ़ी तमीर हो चुके हैं। और ये नई टाइलें वगैरह लगाई गई हैं। इस तरफ चलते हैं जी। ये सारे माशाल्लाह कंस्ट्रक्शन का काम हुआ है, तमीर सब की हो चुकी है। ये चेक करें सारे गुंबद वगैरह। इधर वो कहते ख़तरनाक मक्खियाँ हैं भाई, ऊपर नहीं जा सकते। ये चेक करें, पाइपलाइन न्यू डाल दी इन्होंने, सारा काम कर रहे हैं भाई। इधर चलते हैं, ये सारे एक जैसे ही हैं मतलब। ये ठंडे हैं भाई साहब। ये देखे भूंड, क्या कहते हैं इसको, भूंड कहते हैं उर्दू में शायद। पीले कलर के, लड़ ना जाएं, पीछे ही आ जाएं भाई। चेक करें क्या बात है जी। अभी इस तरह भी कंस्ट्रक्शन का काम जारी है जी। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको आज का ये व्लॉग पसंद आया होगा। तो अगले किले पर चलते हैं। ये किला मीरगढ़ में अभी मौजूद थे, तो अगले किले जो 2-3 किले आते हैं इसी रोड पे, उस किले का नाम है जी मीरगढ़ किला। ये मीरगढ़ किला है। आगे वाले जो एक मौजगढ़ आता है और एक मरोड़ वाला किला आता है, उस किले पे चलते हैं, आगे देखते हैं उस पर क्या सूरत हाल है।